बकरी खसिया, ओए बकरी खसिया, ओ बेचेगा बकरी खसिया, ओए बकरी खसिया, ओए बकरी खसिया, ओ बकरी खसिया बेचते नहीं नहीं बाप के गैर बेचे तो चला के वो चीज खरीदे वाला रहता है छोड़ती है। अरे बकरी खस्सी वाला तू कथी बोल रही रे? ओ कथी बोल रही ना? तो हम कहाँ कुछ बोल लिए हैं, खाली बोले बकरी खस्सी बेचबो। बकरी खस्सी ना हम पर जुए चले भी और कौन बोले चाहो तने सोच समझ के बोले के चाहिए आदमी के। अच्छा बता बकरी के दाम कितने रहा? बकरी के कद देख के बता रहा हन जे 500 रुपया देब। अभी के युग में 500 काम के गैर देना फिरे है महाराज कहीं के बकरी के दाम पूछ रहा गैर के थोड़ी ना दाम पूछ रहा है महाराज तने हम बकरी के दाम कल्याण के गैर के दाम थोड़े ना कह लिया महाराज तने तो गैरो ला लवाइला नहीं ना उतने पैसा देब, अगर दे के का तो दे, नहीं तो जा। नहीं नहीं हम नहीं बचे के जा तो बाप मरावा